सभी को प्रणाम। हेलो, हाय, नमस्ते। थैंक यू सो मच वंस अगेन। हम पढ़ रहे हैं बुक आत्मविश्वास कैसे बढ़ाए बाय स्वेट मार्टन। और आप सभी को बहुत सारा थैंक यू। आप लोगों की वजह से आप लोग लाइक कर रहे हो, आप लोग कमेंट्स कर रहे हो, और उस वजह से कॉन्फिडेंस इधर भी बढ़ रहा है। तो थैंक यू फॉर रेजिंग माई कॉन्फिडेंस। और बुक को आगे बढ़ते हैं, और उससे पहले सभी दिव्य शक्तियों को, सारी सूक्ष्म शक्तियों को इन्वोक कर लेते हैं, जिनके माध्यम से हम ये पढ़ रहे हैं कि जो हम पढ़ रहे हैं वो हमारे हृदय में उतर पाए, हमारे जीवन में आ सके। सभी के लिए प्रार्थना। कुछ सेकंड, कुछ पल, बस एक ग्रैटिट्यूड की फीलिंग इन द डीप यूनिवर्स। थैंक यू यूनिवर्स, थैंक यू यूनिवर्स फॉर एवरीथिंग। थैंक यू मास्टर्स फॉर एवरीथिंग। बस इसी भाव के साथ कि हम जो पढ़ रहे हैं वो सीख सकें, अपने जीवन में उतार सकें, और सभी के अंदर आत्मविश्वास की ज्योति जागृत हो। इसी भाव से आगे बढ़ते हैं। अभी तक हमने बारीक चीजें समझी कि आत्मविश्वास अगर अंदर है, इट इज नॉट अबाउट बॉडी कॉन्शियसनेस, इट इज नॉट अबाउट द लुक्स, इट इज अबाउट हम, ये अंदर से रेडिएट करता है। अगर अंदर आत्मविश्वास है तो ऑटोमेटिकली आपका ऑरा, आपकी एनर्जी, आपकी बॉडी लैंग्वेज उसमें रेडिएट करेगा। इट्स अबाउट इट्स अबाउट शिफ्टिंग योर कॉन्शियसनेस। सेल्फ डाउट से सेल्फ कॉन्शियसनेस की तरफ बढ़ जाएं हम, सेल्फ कॉन्फिडेंस की तरफ बढ़ जाएं। कोई संशय मन में नहीं रखना है। एक बार हमने आइडेंटिफाई कर लिया कि हमें क्या करना है, उस रास्ते पे चलते जाना है, सारे डाउट से फ्री होकर। इट्स अबाउट पॉजिटिव अफर्मेशन, इट्स अबाउट प्योर इंटेंशंस। अब आगे पढ़ते हैं, बता रहे हैं स्वेट मार्टन हमें कि इसका महत्व क्या है, वाई इट इज इम्पॉर्टेंट। अभी मेरे पास बहुत सारी नॉलेज है, सब कुछ है, लेकिन मुझे उसे प्रेजेंट करना नहीं आता है, मुझे उसे प्रोसेस करना नहीं आता है, देन उस नॉलेज का कोई फायदा, कोई लाभ नहीं होने वाला है। आत्मविश्वास वही एक टूल है कि आपके पास सब कुछ है, लेकिन अगर आपके पास वो कॉन्फिडेंस नहीं है, आपके पास विश्वास नहीं है कि जो कुछ है उसको इम्प्लीमेंट करके कुछ हासिल किया जा सके। वो कुछ भी हो सकता है, जो आप हासिल करना चाहते हो वो कुछ भी हो सकता है। इट कैन बी related to physical world, it can be related to spirituality, it can be related to anything, it can be your ambition, your dream, कुछ भी हो सकता है, कहीं से भी related हो सकता है। लेकिन अगर ये एक चीज मिसिंग है, लैकिंग है, तो हम वो पहला कदम उठा ही नहीं पाएंगे। अब मुझे अगर कॉन्फिडेंस है कि मुझे खाना बनाना बहुत अच्छा आता है, लेकिन मैं घबराती रहूँ, खाना बनाने से घबराती रहूँ, तो मैं कभी खाना बनाना सीख ही नहीं पाऊंगी ना। तो वो पहला कदम तो कभी उठाया होगा ना किचन में जाने के लिए। चाहे हमने चाय बनानी सीखी, उसके लिए भी वो फर्स्ट स्टेप उठाया होगा कभी, और बनाते बनाते चाय कॉन्फिडेंस आ गया, कह रहे चाय बनानी तो आती है, नींद में भी उठ के बना देंगे। तो इसी के में आगे पढ़ते हैं। आत्मविश्वास के द्वारा ही अपनी निश्चित मंजिल पर पहुंच सकते हैं, क्योंकि उसके कारण ही कार्य सिद्ध करने की शक्ति कई गुना बढ़ जाती है। विपत्तियों का मुंह तोड़ जवाब देना सीखो। स्वयं को किसी भी विपत्ति से सबल जानो। दुख, विपत्ति या कठिनाई को उस पौधे के समान समझो जो अभी अभी उगा है। उसे फौरन जड़ सहित उखाड़ के फेंक दो। आलस्य करोगे तो विपत्ति का यही पौधा वृक्ष बन जाएगा और आपसे अधिक शक्तिशाली होकर आपको तबाह कर देगा। पहले पैराग्राफ में इतनी खूबसूरत बात कह रहे हैं कि पहला जो फीलिंग, पहला जो इमोशन, थॉट आ रहा है जो आपकी सक्सेस में बाधा बन सकता है, उसको वहीं की वहीं खत्म कर दो। थॉट आते के साथ ही खत्म करना है, और क्योंकि थॉट एक एनर्जी है, हर चीज एक एनर्जी है, उसको खत्म नहीं किया जा सकता, उसको रिप्लेस किया जा सकता है। तो अगर मन में कोई नेगेटिव थॉट आ रहा है, उसको तुरंत पॉजिटिव से रिप्लेस करना है। अगर आज नहीं किया और उसकी तरफ चिंतन मनन चला, उसी थॉट की तरफ चिंतन मनन चला, ये तो पता नहीं वो कितनी बड़ी चेन बन जाएगी, और फिर हम भूल जाएंगे कि हमारा रूट क्या था। हमारा वो पहला जो इतना खूबसूरत विचार भाव हमारे मन में आया था, जिससे हमें शुरू करना था, वही मिस हो जाएगा, उस लूप से ही बाहर चले जाएंगे। और फिर चलते चलते एक टाइम ऐसा आता है, अगर ये बहुत हायर स्टेट पे चला जाए कि हम लो और डिप्रेसिव फील होने लगता है हमें, और हमें लगता है हम कुछ कर ही नहीं सकते लाइफ में, वी आर गुड फॉर नथिंग, इस तरह के थॉट्स आने लगते हैं। तो उस पहले थॉट पे उसी समय अपना अलर्ट, और इस ये कैसे आएगा, अवेयरनेस से। अलर्ट और अवेयर किसके प्रति, अपने विचार और अपनी भावनाओं के प्रति अलर्ट और अवेयर रहना है हर पल। इसको जो है गुरुदेव ने बहुत अच्छा साधना के रूप में बताया। ये साधना है एक्चुअली, उपासना के बाद साधना का क्रम आता है, और यही जीवन साधना यही है। और सेल्फ कॉन्फिडेंस की तरफ बढ़ेंगे तो जीवन साधना अपने आप होगी। फिर आलस्य रूपी शत्रु, लेजी, अभी कुछ भी करना है तो टाइम मैनेजमेंट करना है। टाइम मैनेजमेंट वही कर सकता है जिसकी लाइफ में आलस नहीं हो। आज कल सो कल कर, वो एक कहावत है ना, कब मुझे एग्जैक्ट याद नहीं आ रहा, बट एक कहावत है
कि आज का काम अभी कर लो, उसको टालो मत, टाल मटोल करने में गड़बड़ होता है। सुबह हम उठते साइन करते रहते हैं, अरे और 5 मिनट और 5 मिनट और 5 मिनट। अच्छा, फिर अगर मन में बहुत फीलिंग है, लेट उठते हैं, तो फिर उसको लेट उठने के बाद 2-3 घंटे गिल्ट में निकाल देते हैं कि हमसे हुआ नहीं, हमसे हुआ नहीं। दोनों ही चीजें ठीक नहीं है। या तो उठ जाओ, और अगर नहीं उठ पाए तो जिस समय उठ रहे हो उस समय से तो समय का सदुपयोग कर लें, उस समय से तो अपना जो टारगेट है उसको पूरा कर लें। आगे लिखते हैं सर, बड़े दुख की बात है कि अभी तक आत्मविश्वास के महत्व को लोग नहीं समझ पाए। वे नहीं समझते कि किसी वस्तु के कारण कार्य में के प्रति उनमें दृढ़ धारणा होती है। क्या वे ये नहीं जानते कि किसी पदार्थ के कारण उन्हें निराशा में भी आशा की झलक दिखाई देती है? वह कौन सी चीज है जिसके कारण आप घोर विपत्ति का सामना करते हैं, जिसके कारण आपको दुख में भी सुख का आभास होता है? आपको आश्वासन देने वाली वह कौन सी शक्ति है जब आपके इष्ट मित्र आपका साथ छोड़ देते हैं और आप पैसे पैसे के लिए मोहताज हो जाते हैं, तब भी आपके हृदय में आशा का दीप जलाए रखती है? इन सब बातों का एक ही उत्तर है, वह है आत्मविश्वास। भगवान न करे कोई ऐसी परिस्थितियों से गुजरे, लेकिन हम सबने कहीं ना कहीं अपने अपने लेवल पे वो डाउनफॉल देखा है, जब लगता है कि कोई भी साथ नहीं है। सारे रिश्तेदारों ने, सबने, दोस्तों ने, जो भी सो कॉल्ड आपके आसपास के घेरे में लोग हैं, सबने साथ छोड़ दिया। ऐसी फीलिंग आती है, कोई हमें समझ नहीं रहा। साथ छोड़ दिया मतलब लिटरली साथ नहीं छोड़ा, बट देन हमें समझ नहीं पा रहा, हमारी फीलिंग्स को, हमारे थॉट्स को, भावनाओं को समझ नहीं पा रहा। तो यहाँ डबल चेक की जरूरत है। पहला चेक तो ये कि एम आई गोइंग रॉन्ग, क्या मेरे मन में किसी के लिए कोई नेगेटिव फीलिंग तो नहीं है? सबसे पहले कई बार हम दूसरे का साथ छोड़ देते हैं, तो भगवान ना करे ऐसी परिस्थिति आए। लेकिन अगर आपका आत्मविश्वास बहुत स्ट्रांग है, आपको पता है वो फैक्टर आपके अंदर है, तो कैसी भी सिचुएशन आए आप लो फील नहीं करोगे। आपको पता होगा कि नहीं, यहाँ हमारा मन साफ है, हमारी इंटेंशंस क्लियर हैं, हमारे मन में सबके लिए अच्छी फीलिंग्स हैं, और जो हम करना चाहते हैं वो सही है, वो सही की दिशा में एक कदम है। हमें ये पता होना चाहिए। और सही का पैरामीटर क्या है? ऐसा कोई भी काम जिससे किसी और की हानि नहीं हो रही हो, वो सही है। जिसमें आप, और जिसमें सबको साथ लेके चलने का भाव हो, वो सही है। हम कुछ ऐसा तो नहीं कर रहे ना जैसे किसी को भी, नेचर को, वातावरण को, किसी भी चीज को, मदर अर्थ को, अपने लोगों को, आसपास के लोगों को, आपके पड़ोसियों को, आपके किसी भी फॉर्म में किसी को हम कोई तकलीफ तो नहीं पहुंचा रहे अपने किसी एक्शन से। अगर हम ऐसा कुछ नहीं कर रहे और केवल सेल्फ डेवलपमेंट की तरफ बढ़ रहे हैं, तो इसमें कोई हानि नहीं है। क्योंकि जब हमारा डेवलपमेंट होता है तो हमारे आसपास वाले लोगों का अपने आप होने लगता है। और इस स्टेज पे एक टाइम ऐसा आ सकता है जहां कोई आपसे कनेक्ट फील ना करे, कोई समझ ही ना पाए आपके अंतर मन में क्या चल रहा है। हर भावना किसी को समझाई नहीं जा सकती। वहां अगर आशा का दीप जगा है अंदर, तो वो आत्मविश्वास ही है, वो आपकी आत्मा का दिया हुआ विश्वास। आत्मविश्वास अपने आप में सोल, वो आपकी सोल पावर है। आत्मविश्वास इज इक्वल टू सोल पावर। आगे लिख रहे हैं, जब सभी साथ छोड़ जाते हैं तो व्यक्ति का आत्मविश्वास ही उसके साथ होता है। जो व्यक्ति आत्मविश्वास के बल पर आत्मविश्वास को साथ लेकर आगे बढ़ता है, वह पुनः एक विशिष्ट स्थान प्राप्त कर लेता है। लेकिन जो आत्मविश्वास को भूल जाता है, वह प्राय मृत्यु प्राय हो जाता है। बिल्कुल सही बात है। जब ऐसी सिचुएशन आती हैं तो कई बार तो हम इतना लो हो जाते हैं और डिप्रेसिव स्टेट में भी जा सकते हैं। तो केवल एक ही चीज है, सोल पावर। माई सोल पावर कैन रेज मी हाई। मेरा आत्मविश्वास ही मुझे ऐसी परिस्थितियों में ऊपर उठा सकता है जब कोई भी साथ ना हो। कोई भी मतलब कोई भी नहीं, आप फील कर रहे हो कि आप एकदम अकेले हो। तो सभी को ये सोल पावर मिले, सभी इसका मीनिंग समझें, इसका अर्थ समझें। और ये सोल पावर पता है कब आती है? एक अनुभव के स्तर पे ये सोल पावर हमारे भीतर तभी आ सकती है जब हमारा इंटेंशन एकदम प्योर हो। सामने वाला कुछ भी कर रहा हो, कोई कुछ भी कर रहा हो, आपके मन में किसी के लिए कोई नेगेटिव फीलिंग्स ना हो। आपको बस ये समझ में आ रहा हो क्लियर कि ठीक है, ये लाइफ है, लाइफ इज अ जर्नी, एंड सब लोग अपना रोल प्ले कर रहे हैं। और इसमें आपका बेस्ट रोल, हमारा बेस्ट रोल क्या है? हमारा बेस्ट रोल केवल इतना है कि हम अंतःकरण से सद्भावना, प्रेम और सामने वाले के कल्याण का भाव, बस यही रेडिएट करने की कोशिश करें। ऐसा नहीं है कि लो फीलिंग आएंगी नहीं, आएंगी, पर अगर आत्मविश्वास होगा तो उस लो फीलिंग से उठना मुश्किल नहीं होगा, आसान होगा। आत्मविश्वास वह अनुपम शक्ति है जिसके सहारे आप अपने ध्येय की ओर निरंतर बढ़ते रहते हैं। आपकी आत्मा का गूढ़ रहस्य और आपका पथ प्रदर्शक आत्मविश्वास ही है। आपकी आत्मा का गूढ़ रहस्य, इट इज अ सोल पावर। ये हमारा, और सोल को कहीं से कोई एक्वायर्ड पावर की जरूरत नहीं है। हम सब लोग उस परमात्मा का, उस दिव्य चेतना का, इस यूनिवर्स का ही तो हिस्सा है। और यूनिवर्स के पास कौन सी पावर नहीं है? यूनिवर्स के पास सब कुछ है। तो जो यूनिवर्स के पास है वो मेरे पास है।
वो एक अलग बात है कि हमने उसे अनुभव नहीं किया, लेकिन हम इतने से अंश में तो उसको अनुभव करने की कोशिश कर सकते हैं। जब हम खुद से ये कहें कि नहीं, मेरे पास वो शक्ति है, मेरी आत्मा की शक्ति है, और आत्मा हमेशा प्योर होता है, एकदम प्योरेस्ट फॉर्म है, क्योंकि हम सब एक ही ऊर्जा से बने हैं, एंड दैट एनर्जी इज एनर्जी ऑफ लव। हम उसी से बने हैं सब। आगे लिख रहे हैं, उसी के सहारे आप अपने विघ्नों पर विजय प्राप्त कर सकते हैं। इस संसार में जितने भी महान कार्य हुए हैं या हो रहे हैं अथवा होंगे, उन सब का मूल कारण आत्मविश्वास ही है। संसार उन्हीं का आदर करता है जो अपना सब कुछ गवा देने पर भी आत्मविश्वास को नहीं गवाते और इस निश्चय पर दृढ़ रहते हैं कि हमने जो कार्य आरंभ किया हम उसे अवश्य पूर्ण कर सकेंगे। डाउट मत रखिए, एक बार कुछ स्टार्ट कर दिया प्योर इंटेंशंस के साथ, अपने हित और सबके हित के लिए, तो वो पूरा होकर रहेगा। बस अपनी अपनी आत्मा की शक्ति पर, अपने भीतर वाली शक्ति पर ट्रस्ट रखना है। और हम सबका ट्रस्ट एक एक कदम नहीं, हजार हजार कदम की लीप ले, क्योंकि एक कदम हम बढ़ाते हैं ना, तो यूनिवर्स हमारी तरफ 1000 कदम बढ़ा देता है। उस व्यक्ति की भावना सर्वथा चिंता रहित होती है जिसमें आत्मविश्वास कूट कूट कर भरा हो। ये लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है। उस व्यक्ति का भविष्य सर्वथा चिंता रहित होता है, एक्चुअली चिंता रहित होता है, क्योंकि फिर आप पास फेल्स के भय पे नहीं हो। आपको ये डर ही नहीं है कि ये जो हम करने जा रहे हैं इसका रिजल्ट क्या आएगा। ठीक है, जो भी रिजल्ट आए इट्स ओके, अपने बेस्ट एफर्ट डालना। आत्मविश्वास हमें उस दिशा ले जाएगा, हमारे कदम उस और बढ़ाएगा जहां हम बस अपना बेस्ट डालने की कोशिश करते हैं विदाउट थिंकिंग। पास हो गए तो क्या हुआ, फेल हो गए तो क्या हुआ, फेल हुए तो दोबारा एफर्ट डाल लेंगे, फेल हो गए तो ये समझ में आ जाएगा कि कहाँ गड़बड़ की थी, क्या नहीं करना चाहिए था, बस इतना ही तो होगा। जब हम इन सब चीजों से, इन टेंशन से मुक्त हो जाते हैं ना, तो हम इस पल में जीने लगते हैं। ये पल मेरा बेस्ट टेस्ट करना है मुझे बस, और इस पल बेस्ट टेस्ट करना है अपनी आत्म प्रगति के लिए। और जब आत्मनिर्माण होता है तो समाज निर्माण अपने आप होने लगता है। आत्मनिर्माण होता है तो परिवार निर्माण अपने आप होने लगता है। फिर आपको किसी को प्रूफ करने की जरूरत नहीं रहती। हाँ, एक फेज ऐसा आएगा जब कोई आपको शायद ना समझे, लेकिन डोंट ट्राई एंड प्रूव योरसेल्फ। अपने आप को प्रूफ, क्योंकि सत्य स्वयं प्रकाशित है, उसको प्रूफ करने की जरूरत नहीं है किसी के आगे बार बार। आपका अगर भाव अच्छा है, आप अच्छी एनर्जी रेडिएट कर रहे हैं, तो वो डेफिनेटली एक समय आएगा जब सब तक ऑटोमेटिक पहुंचेगी। और मे बी वो आपका टेस्टिंग टाइम हो, वो जो पीरियड है वो टेस्टिंग टाइम चल रहा हो, कि अभी क्या मन में सद्भावना है सबके लिए, इतना कुछ होने के बाद भी है सद्भावना, चारों तरफ से सबका हाथ छूट गया, सद्भावना है। अगर आपका दिल कहता है हाँ आज भी सद्भावना है, तो कीप गोइंग विद सेल्फ कॉन्फिडेंस। वो यूनिवर्स आपके साथ है, एंड दैट यूनिवर्स विल ब्रिंग ऑल अराउंड टुगेदर। सबको वापस ले आएगा वो यूनिवर्स आपके साथ। जिस फॉर्म में आप चाहते हो जरूरी नहीं है उस फॉर्म में आए, जो आपके लिए, हमारे लिए बेस्ट होगी, उसी फॉर्म में चीजें वापस आएंगी। आगे, आत्मविश्वास में अद्भुत शक्ति है जिसके बल पर एक अकेला मनुष्य हजारों विपत्तियों एवं शत्रुओं का सामना कर लेता है। निर्धन व्यक्ति की सबसे बड़ी पूंजी और सबसे बड़ा मित्र आत्मविश्वास है। एक्चुअली धन देता क्या है? अगर हम यहाँ पे ये लिख रहे हैं कि निर्धन व्यक्तियों की सबसे बड़ी पूंजी आत्मविश्वास है, क्योंकि पैसा क्या देता है? पैसा भी तो कॉन्फिडेंस ही दे रहा है। सस्टेनेबल इनकम मॉडल है, आपके पास अकाउंट में बहुत सारा पैसा है, तो क्या हो रहा है? कॉन्फिडेंस है। किस चीज का? कह रहे मेरे पास पैसा है, सब कुछ है। पैसा मीन्स पावर। आजकल पैसे को पावर समझ लिया गया है, बट मनी इज एक्चुअली नॉट द ट्रू पावर। मनी की इंपॉर्टेंस है, बट वो ट्रू पावर है या वही एक शक्ति है, ऐसा नहीं है। विद्या धन भी है, बुद्धि धन भी है, बहुत सारे धन हैं। और उसके अलावा तो आत्मविश्वास अगर किसी के पास होगा, लेकिन फाइनेंस अगर कम भी होगा, तो भी वो कॉन्फिडेंस रेडिएट करेगा, अंदर से करेगा। चीजें अपने आप सतह पे आएंगी, चीजें अपने आप सही डायरेक्शन में पहुंचेंगी। इतिहास में आपको अनेक उदाहरण मिलेंगे कि निर्धन व्यक्तियों ने ऐसे ऐसे कार्य किए जिन्हें धनवान व्यक्ति भी ना कर सके। एंड दिस इज सो ट्रू। इसी नोट पे आपका आज का स्वाध्याय समाप्त करते हैं। एंड सबके लिए बहुत सारी पावर्स, सबके लिए बहुत सारी प्रेयर्स, कि हम सब अपने भीतर की उस सोल पावर को जगा सकें और हम समझें कि हमारा असली धन क्या है। हमारी प्रतिभा हमारा असली धन है। जो भी टैलेंट हमें भगवान ने दिया है, यूनिवर्स ने दिया है, उसके साथ इन ट्यून रहना हमारा असली धन है। आत्मनिर्माण करना हमारा असली धन है। केवल अपने ऊपर काम कर सकते हैं हम। लोगों को नहीं बदल सकते, हम परिस्थितियों को नहीं बदल सकते, जो जैसा है अपनी जगह रहेगा, लेकिन हम मनः स्थिति को बदल सकते हैं। अपने ऊपर हर पल काम कर सकते हैं, और अपने ऊपर काम करने की इस यात्रा का नाम ही आत्मविश्वास को जगाना है। और वाइस वर्सा, जिसके पास आत्मविश्वास होगा वो अपने ऊपर काम सहजता से कर सकेगा। तो अगर आपको साथ में स्वाध्याय करना अच्छा लग रहा है तो हमें लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए, और आपके सारे सजेशंस मोस्ट वेलकम। तो जो भी सजेशंस हैं प्लीज जरूर दीजिए। सभी को प्रणाम, सभी को बहुत सारा थैंक यू, धन्यवाद।